अस्सलाम वालेकुम रोशन भाई, क्या हाल है? ठीक ही है। ये डिठे साड़ी यानी कि शबक बड़ी खड़ी है ते हर शुगे दी ना अलग अलग खाते ने। ये उत्ते जा रहे ने टैंकी तो दो ये जा रहे ने, ये शबक है। ये फिर दो खत मोटर दे, एक डेढ़ इंच का वापसी का, इंच का मोटर का। फिर ये एक शबका वेखते पे हो। असी काम ही करते पे हैं क्योंकि असी ओवर टाइम काम करते हैं डेली रात 10 बजे तक ना। असी हुणे विले होए हैं तो तेरा मैसेज सुने तो वीडियो फिर तुसी आके मैं बड़ा के भेजो। फिटिंग हो गई हो हुण फिटिंग कर लईए। ये 5-5 हज़ार लीटर के 2 खजान फिट किते सी अज।